अरे किसका फोन आ गया? सोने भी नहीं देते। हेलो, क्या हुआ? काम पे आना है? ठीक है आते हैं हम लोग। हेलो टिंकू बच्चे उठ। अरे क्या हुआ पापा? सोने भी नहीं देते, इतना अच्छा नींद लगा था। अरे चलो हम लोग को काम पे चलना है। अच्छा ठीक है चलो पापा। चलो टिंकू, जो पहले पहुंचेगा उसे ढेर सारे पैसे मिलेंगे। अरे पापा तुम निकल गए, मुझे तो ये छोटा सा क्रेन देकर उल्लू बना दिए, तो चल ही नहीं रहा है। अरे ओ पापा, अरे क्या हुआ? चलो जल्दी। अरे पापा देख रहे हो कि मेरा क्रेन चल ही नहीं रहा है और आप इतना जल्दी जल्दी जा रहे हो। अरे तो मैं क्या करूँ, तुम्हारा क्रेन ही ऐसा है। अच्छा रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ करता हूँ। ये देखो, अब तुम्हारे क्रेन को मेरा क्रेन लेके जाएगा। अरे पापा और मैं क्या करूँ, मैं कैसे आऊंगा? अरे अब तुम पैदल आओ, उससे क्या मतलब? अरे टिंकू तुम चिंता मत करो, तुम इतना मेहनत की हो, तुम्हारे दोस्त तुम्हारी वीडियो को लाइक